ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नवम स्कंध अष्टादश अध्याय। जजाति नहुसर सुत अष्टादशरेता चरित। ता पंच पुत्रे जे कनिष्ठ से पिता अर्थे कराग्रस्त। कहन्ति सुक ब्रह्म बेता नवमे वंशानुव्यवस्था। श्री शुक उवाच नहुष बीर्जे षडसुते तांक नाम कहूँ तोते। जतिज जाति जे संजाति आयति बियति जे कृति। देहिर इंद्रिय जे सने जन्मिले नहुष नंदने। जति की राजपण देला से राज भोग न इच्छिला। बोइला दुखमय एहि एणे मोहर कार्य नाही। आत्मा न जाने राज्य सुख निरते रहे मन दुख। जाणई पितार आचार ऋषिंकी बुहाइला भार। इंद्राणी अर्थे पथे जानते कोप बसिला तांक चिते। बही न पारी महाभार बोइले हुआ अजगर। एमंते अजगर हन्ते निर्जन गहन बनस्ते। पड़ी डाकिला करी शोक भोरुसी गणे मते रख। तार भी कळे मुनि गण बोइले सुण हे राजन। द्वापर जुग बशेषे धर्मन दन कुरु वंशे। भीम को बने खोजी जानते भेट हो इब तो संगते। भीम को बांधी थिबु तुही से पुणी तोर पासे जाई। धर्म कहिबे तोते जेबे निस्तार तोर हेबो तेबे। एमंत नहुषंकु कही से मुनि गले दया बही। से पुणी युधिष्ठिर तुले धर्म विचार करी भले। सर्प जो निरुमुख होई निज मंदिरे मिले जाई। से कथा जति स्मरी मने नवसे नृपति आसने। जजाति भ्रातृगण तुले राजा होइला पितृ बोले। सकल राजे होई राजा धर्मे पालिला जन प्रजा। काव्य दुहिता देव जानी शर्मिष्ठा वृष पर्वायणी। जजाति बरीबर पणे विवाह कले शुभक्षणे। एमंते सुक वाक्य शुणी बोले परीक्ष नृपमणि। राजा परीक्षित उवाच भोमुनि असंभव वाणी संशय लागिला तो शुणी। शुक्र स्वभावे ब्रह्म ऋषि पुण्यटन्ति भृगुवंशी। ब्राह्मण क्षत्रिय के मन्ते विवाह कले वेद मते। ए प्रति लोम प्राय मणि सुक कहन्ति ताहा शुणि। श्री शुक उवाच दिने क वृष पर्वा घरे शर्मिष्ठा कन्या अंतपुरे। सखी सहस्रे घेनि संगे जले क्रीडन्ति नाना रंगे। स्वभावे निदा घर काल गुरु दुहिता संग मेल
कृत्रिम वन मध्ये मिले पुष्पित द्रुम शीत जले कल्हार पद्म पुष्प गंधे भ्रमर गण मकरंदे पुष्पर गंधे वायु पुरे शीतल लागई शरीरे से जले पशि सर्वकन्या स्वभावे कमल लोचना वस्त्र पालटी हृद कूले झासी पशिले शीत जले क्रीडन्ती जले नाना रंगे जल सिंचन्ति अंगु अंगे एमन्ते उमा महेश्वर आरोही वृषभ उपर बने चलन्ते तांकु देखी बेगे उठिले शशिमुखी सकले उठी तार तुले संभ्रमे बसन पिंधिले शर्मिष्ठा संभ्रमे न जानी देव जानीर वस्त्र आणी सतरे कला परिधान ता देखी देव जानी मन कोपे कंपई थर हर कठोरे बोलई उत्तर देख ए दासी मात्र होई वस्त्र पिंधिला मोर नेई अवज्ञा करी मो बसन यज्ञर हबि जेह्ने स्वान विप्रेसर्जन्ति तप बळे विष्णु बदनु भूमि तळे ब्राह्मण होई जात हेले सर्वे तरन्ति तांक बोले गोविंद जाहार बचने नित्य सेवन्ति सन्निधाने तहि मु भृगु वंशे जात आंभर शिष्य एहातात मो वस्त्र पिंधि गर्व मने शूद्र को वेद वाक्य जेने एमन्ते देव जानी कथा शुणी शर्मिष्ठा मने व्यथा बोलई पुरुष वचन सिंह को शृगाल जेसन आपणा वृत्तांत न जानी मो आगे कहू कटुबाणी स्वभावे भिक्षु की बोलाऊ लज्जा तो मुखे नाही आऊ काक मानंक प्राय होई थाऊ तू आंभ घरे चाही राजार दुही ताटी मुह तू मते कहू गर्व बही राजार दुही ताटी मोही तू मते कहू गर्व बही एमन्ते बहु कोप कला सखींकी चाही आज्ञा देला मार बोइला कोप मने शर्मिष्ठा धरी ता बसने ओष्ठ कामोड़ी अति कोपे ता वस्त्र पकाइला कूपे पुणी ताहार भुज धरी कूपे खेपिला बल करी गला से आपणा मंदिर एबे हो शुण नृपवर जजाति मृग यार अर्थे थिला जे निर्जन बनस्ते तृषिते जल अन्वेषणे कूपे मिलिला तत्क्षणे कूपे चाहिला नृपमणि देखिला शुक्रर नंदिनी उलग्ने वस्त्र खोजे जने ता देखी राजा पशि बने उलग्ने वस्त्र खोजे जळे ता देखी राजा पशि बळे उत्तरी वस्त्र ताको देला कन्या को जळू धरिला आनंदे हस्ते हस्त धरी कुपु आनिला दया करी से कन्या राजा
मुख चाही गदगदे प्रेम भर होई बोलोई शुण नृपमणि तुजे धइलु मोर पाणी तू अटु मो बर निश्चय शुण तु निगम निर्णय जे कन्या हस्त हस्ते धरी से निश्चय हुए तार नारी हस्त तु देलु मोर हस्ते मो स्वामी अन्य के जगते ए जे संबंध कन्या बर निश्चय संचिला ईश्वर मु कन्या थिली कूप जले तू मते हस्त धरी बळे कूले स्थापिलु दया बही तो हूँ अन्य बर नाही ए शास्त्र मते विचारन्ते ब्राह्मणे न बरिबे मते कच जे बृहस्पति बला पूर्वे से मते साप देला से साप नहिला अंतर एणु क्षत्रिय मोर बर शर्मिष्ठा मोर भुज धरी कूपे खेपिला कोप करी गला से आपणा मंदिर एबे हो शुण नृपवर दैव संचित एक कथा के करी पारिब अन्यथा तार वचन राजा घेनी सम्मत करी होई तुनी जजाति निज पुरे गला से कन्या मने विचारिला कहिबी पिता गे मुही जे मन्ते बर मूल भई रोदन करी मन दुखे कहिला पितार सम्मुखे शर्मिष्ठा जेते कर्म कला जे मन्ते कूपे पकाइला राजा उद्धारिला जे मन्ते कूपु तोलिला निज हस्ते एक कथा जे मन्त विधाने कहिला पिता सन्निधाने शुक्र जे तार बोल शुणी भविष्य कथा मने गुणी बोलई मुंडे देई हस्त धिक मोहर पौरोहित्य एमन्ते मने कोप करी दुहिता कर करे धरी वृष परबार पुरु गला बेगे असुर ता जानिला अनेक मते स्तुति कही चरणे गड़ घाली सोई क्षणक ब्राह्मणर कोप तक्षणे भृगु हास्य मुख बोलई तार मुख चाही आंभर दुही ताजे एही ए कन्या वाक्य तुम्भे घेन एहार इच्छा कर पूर्ण जजाति कुपु धरिला ए कन्या हस्ते हस्त देला मुए बेद वाक्य मते ब्राह्मणे बरी बिके मन्ते जेपरी कन्या हुए शांति ताबेगे कर तु नृपति भृगुंक वाक्य मने गुणी से वृष परबा नृपमणि देवजानीर पासे गला विनय होई न कहिला निज कन्यार दोष मान समस्त कला निवेदन ताहार स्तुति वाक्य शुणी संतुष्ट होई देवजानी निजर जहा अभिलाष तागे कला क प्रकाश बोलई शुक्रर दुहिता शुण तु आंभर बारता
ମୋ ପିତା ଯହିଁ ମୋତେ ଦେବ, ଶର୍ମିଷ୍ଠା ମୋର ସଙ୍ଗେ ଥିବ। ମୁଁ ତାର ହେବି ଶ୍ରେଷ୍ଠ ନାରୀ, ତୋ କନ୍ୟା ହେବ ପରିବାରୀ। କନ୍ୟାର ଠାରୁ ବାଣୀ ଶୁଣି, ଅସୁର ରାଜ ହେଲା ତୁନି। ଭାଳନ୍ତି ବୃଷ ପର୍ବାରାଏ, ବିପଦ ପଡ଼ିଲା ଥୋକାଏ। ସଖୀ ସମେତ କନ୍ୟା ଆଣି, ବୋଇଲା ନିଅ ଦେବ ଜାନି। ଏମନ୍ତେ ଶର୍ମିଷ୍ଠା ଅଇଲା, ଦେବ ଜାନିର ଦାସୀ ହେଲା। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ଦେବ ଜାନି ତୁଲେ, ଯଜାତି ବରେ ବିଭା ଦେଲେ। ଶୁକ୍ର ଯଜାତି ମୁଖ ଚାହିଁ, କହନ୍ତି ଶୁଣ ନୃପ ସାଇଁ। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ସଙ୍ଗେ ସହବାସ, କଲେ ଲଭିବୁ ଅତି କ୍ଲେଶ। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ତୁଲେ ଦିବ୍ୟ ନାରୀ, ଘେନି ସତେକ ପରିବାରୀ। ଖଟଇ ଦେବ ଜାନି ତୁଲେ, ଯଜାତି ସଙ୍ଗେ ଭାବ ଭୋଳେ। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ରୂପ ଗୁଣ ଦେହେ, ଯଜାତି ହୃଦେ କାମ ମୋହେ। ଦେବ ଜାନିର ପୁତ୍ର ଦେଖି, ଶର୍ମିଷ୍ଠା ନିତ୍ୟ ମନେ ଦୁଃଖୀ। ମିଳିଲା ରାଜାର ଏକାନ୍ତେ, ପ୍ରାର୍ଥନା କଲା ପୁତ୍ର ଅର୍ଥେ। ତେଣୁ ସେ ହୋଇଲେ ମୋହିତ, ଦଇବ ବସେ ବୁଦ୍ଧି ହତ। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ସଙ୍ଗେ କମେଳେ, ରାଜା ଶୟନ ଋତୁ କାଳେ। ଶୁକ୍ରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ହେଳା କଲା, ଶର୍ମିଷ୍ଠା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗ କଲା। ଯଦୁ ତୁର୍ବସୁ ବେନି ଭାଇ, ଦେବ ଜାନିର ଗର୍ଭୁ ହୋଇ। ଆବର ଶର୍ମିଷ୍ଠା ଗର୍ଭରୁ, ଜନ୍ମିଲେ ହୃୟୁ ଅନୁପୁରୁ। ସେ ଦେବ ଜାନି କୋପ ଭରେ, କହିଲା ପିତାର ଆଗରେ। ପିତା ଚରଣ ତଳେ ପଡ଼ି, କାନ୍ଦଇବେନି କର ଯୋଡ଼ି। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ତୁଲେ ରାଜା ନିତ୍ୟ, ରାତ୍ର ଦିବସ ତା ସଙ୍ଗତେ। ତାହାର ବସ ପ୍ରାୟ ରହେ, କୋପ ନୟନେ ମୋତେ ଚାହେଁ। ଶର୍ମିଷ୍ଠା ପ୍ରେମ ବନ୍ଧ ଆସେ, କେବେ ନ ମିଳେ ମୋ ପାଶେ। ଏମନ୍ତେ ଦୁହିତା ବଚନେ, କୋପ ବସିଲା ଶୁକ୍ର ମନେ। ମିଳିଲା ରାଜାର ସମୀପେ, ଗରୁଡ଼ ମିଳେ ଯେହ୍ନେ ସର୍ପେ। ବୋଇଲା କୋପ ଭର ହୋଇ, ଅଧର୍ମ ଆଚରିଲୁ ତୁହି। ମୋର ଦୁହିତା କଲୁ ଦୂର, ଶର୍ମିଷ୍ଠା ମନ ହରେ ତୋର। ତୁ ଏବେ ଜରା ରୂପ ହୋଇ, ଶୟନେ ନିତ୍ୟ ଥାଅ ତୁହି। ଏମନ୍ତ ସାପ ଦେଲେ ମୁନି, ତକ୍ଷଣେ ବୃଦ୍ଧ ଦେହ ଘେନି। ଯଜାତି ରହିଲା ଶୟନେ, ଉଠି ନ ପାରେ ରାତ୍ର ଦିନେ। ଏମନ୍ତେ ତାର ପାଞ୍ଚ ସୁତ, ବେନି କନ୍ୟାର ଗର୍ଭୁ ଜାତ। ହୋଇ ବଢ଼ିଲେ ଦିନେ ଦିନେ, ପ୍ରଚଣ୍ଡ ସୂର୍ଯ୍ୟ ତେଜ ଯେହ୍ନେ। ଏମନ୍ତେ କିଛି ଦିନ ଅନ୍ତେ, ଯଜାତି ଭୋଗ ମନେ ଚିନ୍ତେ। କାନ୍ଦିଣ ଯଜାତି ବିକଳେ, ପଡ଼ିଲା ଭୃଗୁ ପାଦ ତଳେ। ସ୍ୱଭାବେ ଦୁହିତାର ପତି, ଉପାୟ କହେ ଶୁକ୍ର ଚିନ୍ତି। ସୁତକୁ ଜରା ରୂପ ଦେଇ, ସଂସାର ଭୋଗ କର ତୁହି। ସେ ରାଜା ପୁତ୍ରଙ୍କୁ ଅଣାଇ,
बोलई समीपे बसाई हे पुत्रे देख मोर रूप गुरु जे मोते देले साप वृद्ध होइली जुबा काले घन जे सने अंतराले देख ए मनुष्य शरीर विष्णुर भोगर मंदिर इंद्रिय भोगे जीव रहे यज्ञ पुरुष बसे देहे देवे बांछन्ति जे शरीर निष्फल होइला मोहर जदुकु बोले नृपवर तु पुत्र मोर बोल कर मोजरा शरीर तु निय तोर बयस मोते दिय भोग मु करी दिना केते पुणी बयस देवी तोते एमंत राजार बचने जदु बोइला कोप मने दुर्लभ मनुष्य शरीर विष्णुर पूजार मंदिर यज्ञ पुरुष एहा मध्ये विषय भुंजई आनंदे देवे न पांति जहा भावी मुताहा के मनते छाड़ीबी एमंत जदु मुख शुणी कोपे बोलई नृपमणि मोर बचन तु न कलु राजभोग को न छाड़िलु तो वंशे राजा जे होइब मूर्धना फाटी से मरिब एमंत साप ताकु देई पुत्रंकु जणे जणे राई तुर्बसु द्रुह्यु अनुतिनी राजा बचने हेले तुनी पुरु जे थिला राजा पछे तक्षणे मिलिला प्रत्यक्षे भोता तो मोते आज्ञा दिय मोर बयस तुम्भे निय तो वृद्ध रूप दिय मते मो रूपे बंच दिना केते ए देहे सुण नर राण के सुझी पारे पितृऋण पितार मन जानी करे उत्तम पुत्र से बेभारे श्रद्धारे आज्ञा जे पालई मध्यम पुत्र से बोलाई श्रद्धा विहीने जेहु पाले अधम पुत्र से सयले पिता को लंघे जे अज्ञान से पिता मल मूत्र जान एमंत कही नृप बला पितांको निज रूप देला निश्चले रहिला ता मन एमंते गला केते दिन पुरुको जरा रूप देई राजा होइला दिव्य देही भोग से कला नाना मते इंद्रिय लालसायते होइला सात द्वीपे राजा सुखे पालिला जन प्रजा निश्चिंते देव जानी संगे भोग से कला नाना रंगे अनेक यज्ञ दान मते से बिला विष्णु पाद गते जे हरि देह ए जगत आकाशे जल धर मत से हरि पादे मन चिंती विषय भोग को न चिंती इंद्रिय न पारिला जिणी भोगे तृपति काहि पुणी कहई विप्र जगन्नाथ नवमे वंशानुचरित सुजन जने एहा शुणी
तरिब भवतरङ्गिणी। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां नवमस्कन्धे जजातिचरितं नाम 18 अध्याय।